माइक्रोसॉफ्ट ने एक नया प्रोग्राम बनाया है, एक नया सॉफ्टवेयर बनाया है जो कि आपकी आवाज़ को कॉपी कर सकता है। जी हाँ, हमारी आवाज़ को वो कॉपी कर सकता है और उसके लिए बस चाहिए हमारी सिर्फ 3 सेकंड की वॉइस थी। जी हाँ, अगर आप कुछ भी टाइप करते हो या कुछ भी लिखते हो तो वो हमारी आवाज़ में हमें पढ़ते सुनाएगा। और ये प्रोग्राम बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है। क्योंकि देखो इसके काफ़ी सारे फायदे हैं, जिसमें से एक फायदा मैं आपको अभी बता देता हूँ कि हमारे जितने भी पुराने गायक थे वो तो अब हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन उनकी आवाज़ तो है हमारे पास। तो हम क्या कर सकते हैं कि उनकी आवाज़ भी कॉपी कर दिए। हम हम अब हम आज के ज़माने से नए गाने बना सकते हैं। लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने ये भी कहा है कि कुछ लोग इसका गलत यूज भी कर सकते हैं, जैसे किसी को अपनी जान में फंसाने के लिए आपसे कहीं किसी वर्ड को कॉपी करके वो अपने मतलब के लिए यूज कर सकते हैं। तो बस और ये तो और इस प्रोग्राम का नाम माइक्रोसॉफ्ट ने रखा है वॉल-ई। आप इस स्क्रीन पर देख सकते हो, वॉल-ई नाम रखा है और ये बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी मुझे लगी। आपको कैसे लगी है माइक्रोसॉफ्ट की टेक्नोलॉजी, मुझे कमेंट में बता सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।